नमस्कार दोस्तों। अगर आपको एलर्जी खांसी चल रहा है तो आप कौन सा दवा लेना चाहिए? दोस्तों, लिवोसिट्रिजिन का टेबलेट आप ले सकते हैं जिससे एलर्जी कम होगा। और अगर आपको सांस लेने में कठिनाई हो रहा है तो आप मोंटेलुकास टेबलेट का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही अगर कफ आपको बहुत ज्यादा हो गया है तो आप साल्बुटामोल का यूज कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको खांसी हो रहा है तो फिर आप दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन सिरप का यूज कर सकते हैं। इसके बाद है दोस्तों, अगर आपको ओनली फॉर एलर्जी हो रहा है तो फिर दोस्तों आप सिट्रिजिन टेबलेट का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।